हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू एडवाइस। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बच्चों में खांसी के बारे में। सर्दी का मौसम आते ही बच्चों में यह समस्या आम हो जाती है। यह समस्या क्यों होती है, किस कारण से होती है और इसका क्या उपचार है। यह वीडियो खासकर उन माता पिता के लिए है जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, तो वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। तो आइए बात करते हैं बच्चों में खांसी के बारे में। खांसी को मेडिकल भाषा में ट्यूसिस कहा जाता है। यह अचानक से असर करने वाला एक रिफ्लेक्स होता है। इसका उद्देश्य बाहरी सूक्ष्म जीवों, रोगाणुओं, जलन, तरल पदार्थ और बलगम को साफ करना होता है। यह फेफड़े से हवा का तेजी से निष्कासन करती है। बच्चों में खांसी जानबूझकर या बिना किसी इच्छा के हो सकती है, लेकिन खांसी एक गंभीर बीमारी का संकेत हो सकती है। खांसी के अधिकतर मामलों में दवा लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ज़रूरत नहीं पड़ती है। खांसी बच्चों में अमूमन अपने आप ठीक हो जाती है। बच्चों में खांसने के मुख्य रूप से 3 चरण होते हैं। पहला चरण सांस लेना, दूसरा चरण श्वसन तंत्र के बंद होने पर गले और फेफड़े में दबाव का बढ़ जाना, तीसरा चरण स्वर तंत्र के खुलने पर तेजी से हवा बाहर निकलना। यह बच्चों में खांसी के विशेष संकेत हो सकते हैं। बात करें इसके इलाज की, तो इसके क्या इलाज होंगे। तो आपको सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है। पहले आप अपने डॉक्टर से मिलें और डॉक्टर द्वारा बताई गई दवा ही बच्चों को देना है। फिर भी जानकारी के लिए कुछ दवाएं हो सकती हैं। यदि आपका बच्चा 4 साल से कम उम्र का है तो आपको जोसेफ सिरप 2 ml दिन में 3 बार देना है और सोवेंटस सीआर सिरप को 2 ml दिन में 3 बार देना है। यदि आपका बच्चा 4 साल से 8 साल के बीच में है तो आपको आस्थालीन AX सिरप 2 चम्मच दिन में 3 बार देना है। यदि खांसी सर्दी के साथ है तो आप अपने बच्चे को सिरप फॉर्म में बिकोरिल सिरप को दिन में 3 बार 2 चम्मच देना है। यदि आराम नहीं मिल रहा है तो आपको आस्थालीन नेबुलाइजर के साथ देना है। यह कुछ उसके ट्रीटमेंट हो गए। आई होप यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।